गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। तो गाइस आज का दिन है बहुत ही मजेदार, क्योंकि आज है ना हमें हेलो देखो ये क्या हुआ, कैसे पड़ा हुआ है, इसको छोड़ दो। बस फाइनली आज है ना पीसी आ गया। अभी जस्ट मुझे कॉल आया है कि आपका पार्सल आ चुका है, मतलब वो है दरड़ के यहाँ, तो मुझे वहाँ पर पिक करने के लिए जाना पड़ेगा। ठीक है, वो तो बोले थे कि हम पहुँचा दें, लेकिन मुझे इतनी एक्साइटमेंट है ना, इसलिए मैं वहीं जा रहा हूँ पिक करने के लिए पार्सल। ठीक है, तो चलो चलते हैं, फटाफट से यहाँ से निकलते हैं तैयार। क्या हमारा पीसी फाइनली देख रहे हो, खुशी बार टेक ले रहे हैं, क्योंकि ये एक हाँ इसने कट कर दिया था, पता नहीं क्या करता रहता। ये देखो ये आ चुका है पीसी हमारा फाइनली, एंड अभी यहाँ पर अंदर करेंगे अनबॉक्सिंग, लेकिन पता नहीं ये क्या, इसको क्या हुआ, इसको भी ऊपर उठा के रख देते हैं। क्या? जाओ जाओ, इसको ले लो, इसको ले लो अंदर, ये मां कर रहा है, इसको रखो अंदर, क्या ऊपर जाके पूछिए, टेबल पे रख देते हैं। फाइनली हमारा पीसी, जो कि ड्रीम था मेरा कितने टाइम से, कंप्लीट हो चुका है। मेरा नाम वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ, लेकर कासिम। अभी इसको तोड़ ही दे दें। कासिम सुमरा। ओके फाइनली गाइस, यहाँ पर है ना पीसी आ चुका है, क्योंकि अभी सीन हो गया था, मैं बाहर अनबॉक्सिंग कर रहा था तो मोबाइल गिर गया, तो थोड़ा बहुत मोबाइल में भी डैमेज हुआ है। तो अभी ये देखो हमारा फ्लिपकार्ट का फाइनली ऑर्डर आ चुका है, क्योंकि हमें एक चीज़ में का भी नुकसान नहीं करना है, हम अनबॉक्सिंग आराम से करेंगे, क्योंकि ये है ना फिर से कुछ प्रॉब्लम हो ना तो सब बॉक्सेस वापस ले जाने में होते हैं। ठीक है, इनको तो थोड़ा वीडियो बड़ा बनेगा, कोई बात नहीं, हम मैनेज कर लेंगे। ठीक है, तो अच्छे से खोल देंगे, आराम से खोलेंगे, कोई बात नहीं, थोड़ा सा लेट होगा। ये देखो कितना सारा है। अभी एक और चैलेंजिंग काम है हमारा, देखो कैसे सेलो टॉप वगैरह सब कुछ मारा हुआ है अच्छे से। अभी ये पिन देखो कितनी, 1 2 3 4 5 6 सवार है, मतलब सभी जगह पे 6 पिन मारी हुई। कितना खतरनाक पैकिंग है। ये खोलूँ कैसे मैं इसको, देखो भाई, ये देखो 6 पिन मारे हुए, 6 नहीं बहुत ज़्यादा है। देखो इसको भी लगे साइड में, बस बहुत ही पैकिंग पड़ी हुई है। हाँ फिलहाल ओके फाइनली गाइस आपके सामने हमारा पीसी थोड़ा बहुत यहाँ पर कुछ करके नहीं, अनबॉक्सिंग खतरनाक थी, इसको भी रखते हैं सब साइड में। ये देखो, ये ऊपर भी देखो कितना बड़ा है। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा एंट्री स्पॉट का 220, ये क्या है ना यार, ये हाँ ये कैबिनेट है हमारा। देखो ओ भाई, इसके अंदर भी पैकिंग है, कागज बिल वगैरह है, मेरा बिल है, थैंक यू फॉर फ्लिपकार्ट ये सब देने के लिए। इसको भी हम साइड में रख देंगे। ओ भाई, कि ये है ना, देखो पावर सप्लाई का है, ये सब दे देते हैं। ये देखो ये सब पार्ट के बॉक्सेस भी दे ही देते हैं। ठीक है, साथ में ये देखो ये मदरबोर्ड हमारा, जो कि B450M DS3H वाईफाई वाला मदरबोर्ड है, वाईफाई ब्लूटूथ दोनों। ठीक है, ये देखो अब रखते हैं साइड में ये सब। देखो अभी और कितना अनबॉक्सिंग आई डोंट नो, पता नहीं। फाइनली गाइस मेरा ड्रीम यहाँ पर कंप्लीट होता है। ये देखो अभी और अनबॉक्सिंग है हमारी इसमें, तो इसको खोलते हैं फटाफट से।
गाइस अभी जूम कर लिया है, मेरा फेस नहीं दिख रहा होगा आपको, लेकिन मेरा फेस क्या करना है आपको देख के, ये देखो ना जो देखने का है। ओके, ये रैम देखो 8 GB की 2 स्टिक लगाई थी मैंने, 16 GB की डाली थी, लेकिन मैंने मतलब चेंज करवा ली। 8 GB की 2 स्टिक 3200 मेगाहर्ट्ज की लगवा दी, ठीक है। उनको बोला, उन्होंने बताया एक्स्ट्रा चार्जेस लगेंगे, तो कोई बात नहीं, मैंने डाल दिया। 500 GB की SSD और सब के लिए 500 GB की SSD, GB की मदरबोर्ड की CD। ये क्या है, ये कुछ नया है गाइस, टूल्स वगैरह लगते हैं मुझको कुछ। ये गाइस तो मैं भूल ही गया, Ryzen 5 5600G। अबे चुप हो जा थोड़ी देर। 5600G जो कि हमारा पावरफुल प्रोसेसर, हाँ पावरफुल APU है। ग्राफिक कार्ड नहीं इंक्लूड किया क्योंकि इन फ्यूचर में ग्राफिक कार्ड डाल ही दूंगा, ठीक है। अबे चुप हो जा। ये तंग करता ही रहता है पूरा दिन मुझे ऐसे। अबे चुप हो जा, ओए कोई बात नहीं। ये है तो गाइस फाइनली यहाँ पर हमारा रेडी है। देखो यहाँ पर मैं अच्छे से आपको दिखा दूंगा एक बारी से। ये देखो हमारा सब कुछ, ये देखो अच्छे से, अभी मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ, ठीक है। ऐसे करके यहाँ पर रखा है। एंड ये चीज़ क्या है अभी मैं आपसे क्लियर करता हूँ क्या है। कैमरामैन एक और घूम रहा है यहाँ पर, देखो। अभी इसको खोलते हैं फटाफट से। चलो ठीक है, देखो अभी खोलने वाला है। इसमें क्या है, ओए ये कुछ है, ये क्या है, ये कुछ तो है, जो भी होगा काम में आएगा। ये पावर सप्लाई की केबल है। ओ भाई ले, हो गया कांड। ये तो वो है, ये तो चलेगा भी नहीं। अरे यार फ्लिपकार्ट वालों ने ये बहुत ही बुरा किया है मेरे साथ। अभी और कुछ दिया है, ये कुछ साटा केबल से, एंड ये कुछ स्क्रू वगैरह, पता नहीं किस चीज़ के हैं ये सब। कुछ दिमाग में आ ना रहा। जो भी हो, तुम क्या कर रहे हो? अभी इसको क्या करें यार, समझ में ना आ रहा। ये साटा केबल है जो कि अभी हम काम नहीं आएगी, लेकिन SSD वगैरह कुछ लगाएंगे तो काम आएगी, वरना तो ऐसे ही पड़े रहेंगे सब कुछ। ये देखो, ये इसका कुछ झोल करना पड़ेगा। देखते हैं ना, देखो गाइस ये केबल यहाँ पर लगेगा, देखो यहाँ पर, और उल्टा नहीं है ना, मुझे तो उल्टा ही लग रहा है तो नहीं। अच्छा लग गया। एंड इसको ऑन कर देने का। ये हर बार लोग है ना भूल जाते हैं, इसको ऑन नहीं करते। बाद में प्रॉब्लम हो जाता है। ये पावर सप्लाई का है सब कुछ सीन। देखो अभी यहाँ से ऑन करेंगे हम, लेकिन टीवी नहीं है हमारा। टीवी अभी आएगा बाद में, ये सब कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा, बाद में कुछ करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं अभी है ना, इसमें मैंने सब कुछ कर तो दिया है, लेकिन क्या प्रॉब्लम हो रही है, मैं ना बहुत चीज़ें भूल चुका हूँ। जी हाँ गाइस, मैं ना इसमें है ना, इन्होंने एक तो ये वाला दे दिया है USA वर्जन वाला, मतलब इंडिया वर्जन नहीं है, इसका अडेप्टर लेना पड़ेगा। HDMI केबल भी नहीं दिया अभी तक। तो मैंने टीवी भी नहीं लगाया, तो टीवी भी लगाऊंगा। वो अभी मुझे सब याद आ रहा है। अभी है ना क्या हुआ था पता है, अपना हाँ यहाँ PC डिलीवर होने के बाद मुझे सब याद आ रहा है कि हमारे पास मॉनिटर नहीं है, ना ही माउस, नहीं कुछ ऐसा मंगाया नहीं है। मॉनिटर क्या, माउस वो क्या, कीबोर्ड हाँ कीबोर्ड नहीं है हमारे पास, ना ही माउस है, लेकिन वो है ना पुराने है। मेरे लैपटॉप था ना डेल का, उसके हैं।
तो अभी देखते हैं क्या है, मैं आपको दिखाता हूँ वो कैसे है लैपटॉप। इसका अडेप्टर लेना पड़ेगा, HDMI भी लेना पड़ेगा, यहाँ पर सब कुछ करना पड़ेगा। UPS लिया नहीं गया, हाँ UPS भी मैं भूल गया, मतलब सब भूल ही गए। कितना धूल खाया हुआ, मतलब ये कीबोर्ड है देखो, ये यहाँ पर ये भी निकल गया, मतलब कितने दिनों से या फिर सालों से पड़ा है, मैंने यूज़ ही नहीं किया, ये ऐसे ही पड़ा हुआ है। और एसेसरीज है, मैं अभी ऊपर लेके आता हूँ, ठीक है, सारी की सारी एसेसरीज मैं आपको दिखाता हूँ बारी बारी। ये हमारा रिमोट, ये है हमारा माउस जो कि कितने सालों से पड़ा हुआ, ये सब मैं यूज़ कर ही लूँगा, ज़्यादा कुछ खर्चा भी तो नहीं करना, क्योंकि मैं है ना RGB वाला लेने का सोच रहा हूँ, क्या ना RGB वाला अच्छे से ले लें, ठीक है। तो थोड़ा टाइम लगेगा उसमें भी। ये देखो माउस वगैरह, इसको लेने के बाद अभी HDMI वगैरह लेके आते हैं, ठीक है। ये सब तो ऐसे थे तो इसमें कनेक्ट कर देंगे हम बाद में, ठीक है। ये गेमिंग मेरा रिमोट, चूँकि मेरे पास लैपटॉप था तब मैं खेलता था, ठीक है। चलो अभी लेके आते हैं HDMI आ गया, सब कुछ आ चुका है। देखो TV भी आ चुकी है, ये भी है। फेंक के ये नया वाला रखते हैं, देखो, एंड इसको यहीं पर रख देते हैं, रहो यहाँ पर नया वाला। देखो गाइस सब कुछ आ चुका है, HDMI केबल, माउस पैड भी ले लिया, मैंने सोचा काम आएगा। एंड ये हमारा कीबोर्ड, ठीक है। HDMI केबल लिया है, HDMI केबल लेके अब सब कनेक्ट कर रहे हैं। ये हमारे भाई इलेक्ट्रिशियन PC में डाल देते हैं, PC में HDMI केबल डालते हैं। अभी अनबॉक्सिंग किया था थोड़ी देर पहले ही, थोड़ी देर किया तो दोपहर हो गई भाई। बस ऐसे पड़ा हुआ ये PC मुझे बता रहा था कि भाई मुझे कुछ स्टार्ट करो ना यार, करो ना। कितनी देर से मैं ऐसे ही मतलब खोया पड़ा हूँ। अभी इसको इसमें कनेक्ट करना है, हाँ वो पीछे है ऊपर। मुझे डर लग रहा है क्योंकि ऐसी साइड बता रहा हूँ, उस साइड क्यों करते रहते हो। ओके अच्छा देंगे, ये अडेप्टर भी लेना पड़ा मुझे गाइस। पहली बार ऑन कर रहा हूँ मैं PC को, ठीक है, पहली बार है। आप देखो यहाँ पर बटन दबा दे ही स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए, हेलो गाइस। हेलो हेलो, क्या हुआ? यही तो भाई साहब कुछ हो गया है, लॉन्ग प्रेस करके रखो ना, कुछ ऐसा कुछ नहीं। काम करते हैं यहाँ से ना, मुझे डर लगता है पहले तो। ये तो ऑन ही था, फिर भी मैं अच्छा फाइनली लुक एट दिस व्यू, आई लव इट। ये देखो ये हमारा PC ऑन हो गया है। PC ऑन हो गया है, अभी TV से कनेक्ट नहीं हुआ है लगता है गाइस। सीन हो गया था, 2-3 दिन से PC ऐसे ही पड़ा हुआ है, क्योंकि हुआ क्या था, मतलब जो सब कुछ था ना अपना, वो मॉनिटर ये TV लगाया था, आप देख सकते हो यहाँ पर TV है, वो चल नहीं रहा। HDMI केबल पता नहीं ड्राइवर्स का अपडेट बता रहा था, मैंने बहुत ट्राई किया लेकिन कुछ हो नहीं रहा था। तो फाइनली है ना, हमने मॉनिटर मंगाया था एंड फाइनली आज हमें डिलीवर हो चुका है। तो ये रहा वो मॉनिटर, जो कि ये रहा, बहुत ही खतरनाक अनबॉक्सिंग कर देते हैं। ये देखो ये आदत सी हो गई है, मतलब ऐसे ही अनबॉक्स कर लेता हूँ, वरना तो आपने देखा था हमारे वो PC वाले वीडियो में बहुत तकलीफ हुई थी। ये देखो हमारा ओरिजिनल मॉनिटर, जो कि सैमसंग का लिया है गाइस। जी हाँ गाइस, सैमसंग का ही मॉनिटर होना चाहिए, क्योंकि डिस्प्ले बहुत ही खतरनाक होती है उसकी। अरे भाई गिर ना जाओ। ये देखो तो गाइस यहाँ पर है ना, ये मॉनिटर है 24 इंच का IPS पैनल, जो कि बहुत ही कलर ग्रेडिंग अच्छे से हम कर सकते हैं एडिटिंग के वक्त। ये सब कुछ इसमें लगा हुआ है, ठीक है। IPS पैनल 75 वाट्स का रिफ्रेश रेट एंड प्राइस 10,000 के करीब तकरीबन है, ठीक है, नॉर्मल। ये है स्टैंड, आराम से बोलो भाई, चूल मच रही है गाइस, 2 दिनों से PC नहीं यूज़ किया, ऐसे ही पड़ा हुआ है इसलिए। ये देखो HDMI केबल भी दिया हुआ है, ये बहुत बढ़िया चीज़ लगी मुझे, HDMI केबल दिया इन्होंने यार। ऐसा ही करना था तो मैं 150 रुपये का खर्चा बच जाता ना। ये अडेप्टर है गाइस, ये ना यहाँ से हट जाएगी, क्योंकि अभी लगेगा ये मॉनिटर, ठीक है, अच्छे से बढ़िया वाला। देखो ये सब माउंट होगा, देख सकते हो आप, बहुत मजा आएगा। ये सब कुछ गाइस इग्नोर करना, क्योंकि वायरिंग है ना मैं बाद में सेट कर दूंगा। एंड ये है ना, ये देखो ये बैंड मुझे बाद में मिले मदरबोर्ड से, तो ये भी लगवा लिए अच्छे से, देखो। एंड ये अपना बीस्ट, जो कि 2 दिनों से ऐसे ही धूल खा रहा है। ये इंस्ट्रक्शन है कुछ, क्या है देखिए, सब भाषा में ना, यही तो चाहिए मैं। ये चाइनीज जापानीज वगैरह, कोरोना वायरस, अरेबिक, सब कुछ, ठीक है। केक बजे यहाँ पर क्या किया। सब कुछ बिल्ड हो रहा है। ये देखो 2 बॉल मैंने निकाल दिए, ये कुछ मैन्यूल है। ये देखते देखते हम बना रहे हैं, देखते हैं अभी क्या होता है। फिट किया जा रहा है यहाँ पर गैस। अभी सेटअप कर लिया है, देखो सब कुछ माउंट वगैरह कर लिया है। ये रहा हमारा मॉनिटर, ये बीस्ट पड़ा गैस, ऑन कर रहा हूँ।
ठीक है, ये हुआ ऑन। अभी क्योंकि रिफ्लेक्शन आ रहा होगा आपको, ये देखो HDMI 1, ये हुआ हमारा बीस्ट ऑन डरते डरते। अच्छा HDMI 1 ये हो गया गीगाबाइट। जो सिस्टम, अच्छा ये मैं सील पैक करके मतलब ले नहीं जा रहा हूँ, लेके आया हूँ क्योंकि इसमें ना विंडो खराब हो गई थी तो मुझे कंप्यूटर शॉप पे जाके डलवाना पड़ा। तो ठीक है, तो इसको भी सेटअप करते हैं। तो गाइस सिस्टम ऑन कर दिया, देखो पेन ड्राइव वगैरह सब डाल दिए। ये देखो वेलकम हो गया फाइनली। ये देखो कितना फास्ट हो गया। कितने दिनों से हम इंतज़ार कर रहे थे इस स्क्रीन का, क्योंकि हो ही ना रहा था सब कुछ, यहाँ पर मैनेज ही कुछ ना हो रहा था। तो फाइनली यहाँ पर हमारा पीसी ऑन हो चुका है, देख सकते हो आप, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो गाइस फाइनली यहाँ पर एक और ऑर्डर आ चुका है। जी हाँ गाइस, 8-10 दिन से हमारे यहाँ पर सब कुछ आ ही रहा है। अभी वीडियो पूरी बनी ही नहीं है, मतलब थोड़ा करके सब कुछ आ रहा है। तो ये है, ये मैं आपको दिखाऊंगा ये क्या है। ये देखो UPS अपना, ये सिस्टम के लिए मेन होता है, इसीलिए है ना, रिस्क ही नहीं लेने का अपने को, ये लगवाना ज़रूरी है। क्योंकि होता क्या है, कई बार है ना लाइट चली जाती है ना तो पावर सप्लाई कट जाता है, तो CPU पे लोड पड़ेगा तो फिर सब जल जाएगा। इसलिए ये हमारे मंगवाना ज़रूरी था। एंड इसकी कॉस्ट भी इतनी नहीं आती, ठीक है, 3-4-5 हज़ार में आ ही जाता है। ठीक है, 4-5 हज़ार तो आप स्पेंड कर ही सकते हो। अगर आपने 70-80 हज़ार का जो सेटअप लिया हो तो इस पे 4-5 हज़ार आप खर्च करने में क्या जाता है यार। उल्टा करते हैं। ये है हमारा UPS, 3 पिन कनेक्टर है, एक में मॉनिटर, एक में CPU अपना, एक में वाईफाई। ठीक है, तो मतलब अपना PC डन। ठीक है, ऑन करते हैं, पावर ऑन। ये हुआ ऑन, ये हो गया ऑन। ठीक है, अभी अपना PC स्टार्ट। अभी तक गैस पिन डाली नहीं है, लेकिन ये सब कुछ ऑन है। अच्छा, इस बार ऐसे ही ट्राई करते हैं। चलो नहीं यार, ज्यादा लोड पड़ेगा UPS पे यार। किस पे? अरे वो करने के डायरेक्ट के लिए लिया, पहले डायरेक्ट तो ट्राई कर, पहले ऐसे ही ट्राई करते हैं। पिन लगा के ट्राई तो करो। इसमें इतनी बैटरी नहीं होगी तो फिर लोचा हो जाएगा यार। ये हो गया हो गया गाइस, देखिए नहीं लगाई ये ना, इसका दिमाग कहाँ पे घूमता है पता नहीं गाइस। इसके लिए लिया है हमने UPS, मैं इसको यही बता रहा था। ये देखो गाइस, अभी केबल मैनेजमेंट थोड़ा बहुत कर दिया है मैंने। ये हमारा CPU यहाँ पर देखो, अभी इसको सब कुछ निकालेंगे हम। ये देखो थोड़ा बहुत केबल मैनेजमेंट यहाँ पर कर दिया है मैंने, जो कि नॉर्मल है। ठीक है, अभी इसको स्टार्ट करते हैं, डायरेक्ट UPS से स्टार्ट करते हैं। चलो ठीक है, ऑन, डन, ये हो गया ऑन। फटाफट से पासवर्ड डाल देते हैं। ये हो गया हमारा। ये देखो गाइस कितना बढ़िया है। ये देखो, ये मुझे है ना सबसे अच्छा लगा वॉलपेपर, बहुत ही बढ़िया वॉलपेपर है ये। ये देखो UPS हमारा, ये UPS है, ये मतलब अभी ये कनेक्ट नहीं है यहाँ से बोर्ड से। ठीक है, तो ऐसे ही मतलब ये देखो हमारा सिस्टम कैसे चल रहा है। ये देखो इसमें है ना लाइट ब्लिंक करती है। मैं ये सब कुछ आपको बताऊंगा कितने, ये 600 VA का है। ठीक है, 360 वोट का UPS है। ये मेरे एप्लीकेशन वगैरह सब कुछ मैंने थोड़े एपिक्स गेम्स वगैरह सब कुछ डाले हुए। देखो एडोब फोटोशॉप, कैनवा, व्हाट्सएप सब कुछ डाल दिया है। ठीक है, ये देखो वैलोरेंट भी डाल दिए। दाविंची हमारा सॉफ्टवेयर देखो, अगर आपको पता नहीं है तो अभी मैं दाविंची पे एडिट कर रहा हूँ सब कुछ PC पे। ठीक है।